तो बीएसएफ एससीएम वालों, कैसे हो आप लोग? वेट कर रहे होंगे एग्जाम का। मुझे भी वेट है बहुत ज्यादा कि मुझे टाइपिंग सीरीज आगे बढ़ानी है, आपको टाइपिंग टारगेट देने हैं जैसे एग्जाम डेट आती है। लेकिन क्या करें, अपने बस में कुछ नहीं है। लेकिन अपने बस में ये तो है ना कि आप तैयारी करो अच्छे से, साथ में टाइपिंग करते रहो। अब जैसे कल परसों एक कमेंट रीड कर रहा था मैं कि एक बच्चा बोल रहा था कि सर मैं टाइपिंग तभी करूंगा जब मेरा पेपर क्वालिफाई हो जाएगा। भाई कोई बात नहीं, बाद में कर लेना, लेकिन बाद में यही होगा कि आप टाइपिंग प्रॉपर नहीं कर पाओगे। उसका रीजन है समय की कमी रहेगी आपके पास में। अभी से कर लो यार, क्या दिक्कत आ रही है? घंटा निकाल सकते हो ना। हाँ, मैं बता सकता हूँ कैसे निकालोगे घंटा। आप जा करके रोज ये टाइप करते हो ना यूट्यूब पे जा करके कि एग्जाम डेट कब है बीएसएफ एससीएम की, तो उस टाइपिंग जो आप देखते हो वीडियो, तो उन जो वीडियो देखने का टाइम जो आपका वेस्ट होता है ना, उसकी जगह पे आप टाइपिंग कर लो। 15 मिनट कर लो, 20 मिनट कर लो, 1 घंटा कर लो, ज्यादा मत करना क्योंकि रिटर्न पे भी ध्यान देना है आपको। पेपर क्वालिफाई होते ही फिर आपकी टाइपिंग है। ओके, अब बात करें टाइपिंग की तो कुछ लोगों का सवाल ये भी है कि सर पेपर से या पेज से टाइपिंग कैसे होती है, कैसे करें? वैसे बता दूं मैं आपको, मैंने काफी सारे वीडियो बना रखे हैं ऐसे भी। आप बोर हो गए होंगे इन चीजों को देखते देखते भी, बार बार वही वीडियो लेके आ जाता है। मैंने बता रखा है कि पेज से टाइपिंग कैसे करनी है। आप अगर आपने पीछे वीडियो देखा हो, पुराने वीडियो देखा हो तो। और दूसरी बात, आपकी टाइपिंग प्लेलिस्ट कहाँ पे है तो वो बता देता हूं। पहले तो ये मेरा चैनल है दौसा कंप्यूटर वाला, और यहाँ पे देखो प्लेलिस्ट में जाओ सीधा आप। ठीक है, यहाँ जाने के बाद में आपको नीचे देखो, यहाँ पे लिख रखा होगा कहीं मैंने, ये रहा। एक तो आपका ये रहा बीएसएफ एससीएम मोबाइल टाइपिंग सीरीज, जिसके लगभग 19 वीडियो डाल दिए मैंने, तो 19 को आप देखो। और साथ में देखो दोस्तों, यहाँ पे मैंने नीचे देखोगे आप तो ये बीएसएफ एससीएम कंप्यूटर टाइपिंग सीरीज है, 30 वीडियो इसके हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि किसी ने बीएसएफ एससीएम कंप्यूटर टाइपिंग सीरीज पूरी देख ली ना, तो उसकी टाइपिंग स्पीड आने से कोई नहीं रोक सकता, अगर वो रेगुलर कर रहा है, तरीके से कर रहा है तो। ठीक है, अब बात करें दोस्तों पेज से टाइपिंग कैसे करें। तो एक तो ये डर है ना आपका कि पेज से टाइपिंग कैसे होगी, कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, ये डर को खत्म करना है। अगर आपकी स्पीड अच्छी खासी आ रही है स्क्रीन पर, जो मैं सॉफ्टवेयर बताता हूं उस पर अच्छी खासी स्पीड आ रही है, जैसे कि 30 प्लस आपकी स्पीड आ रही है और एक्यूरेसी आपकी 95 प्लस है, 95 प्लस आनी चाहिए, तो आप आराम से पेज से टाइपिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पेज को रखना है ऐसे, ऐसे बगल में रखो आराम से, और जैसे आप टाइपिंग करने की पोजीशन में बैठते थे ना पहले, वैसे आप इसको रखो। बस आपका ये ध्यान रखना है कि आपका ध्यान यहां से हटा करके पेज पे रखना है, और पेज पे आपको एक एक लेटर को पढ़ते हुए जाना है। कई बार क्या होता है, अपन से लाइन मिस हो जाती है, अपन यहां से पढ़ते पढ़ते यहां पहुंच जाते हैं, तो वो सब दिक्कतें आपको हो सकती हैं। तो आपको बस इतना करना है कि पेज को एकदम सामने रखना है ऐसे, मतलब यहां भी नहीं रखना पेज को आपको। कई लोग यहां रख लेते हैं, कई लोग ऐसे सामने रख लेते हैं, ऐसे नहीं, क्योंकि एग्जाम सेंटर पे अगर आपने यहां से रखना स्टार्ट कर दिया तो हो सकता है वहां पे जगह कम मिले आपको, थोड़ा बगल में रख लो ऐसे। ठीक है, रख लिया। इसके बाद में आराम से देख करके आपका पूरा फोकस यहां होना चाहिए, नहीं कि बार बार आप सामने देख रहे हो। फिर नहीं, गलत हो तो हो जाने दो, कोई दिक्कत नहीं। एक आध बार गलत होंगे फिर आप सही होने लग जाएंगे, मतलब एक दिन गलत होंगे, 2 दिन गलत होंगे, 3 दिन गलत होंगे, आप 4-5 दिन में ऑटोमेटिक सही पोजीशन पे आ जाओगे। ठीक है, अब दूसरी बात है टाइपिंग मैटर कहां से मिलेगा। अब कुछ लोग तो बोलते हैं कि टाइपिंग मैटर सेंड करो सर, कैसा टाइपिंग मैटर आता है? भाई टाइपिंग मैटर वही आता है जो नॉर्मली होता है, मतलब आप कोई न्यूज़पेपर टाइप कर सकते हो, इंग्लिश का न्यूज़पेपर होता है ना, वो टाइप कर लो आराम से, या कोई भी किताब होगी आपकी 10वीं क्लास की, 12वीं क्लास की, है ना, जो भी किताब है उसको आप सामने रखो इंग्लिश की, और उसको टाइप करने लग जाओ। ये कॉमा वगैरह सब सेम ही तो रहते हैं, अलग से तो कोई बन के आएगा नहीं मैटर। ये कहानी वगैरह आती है तो आराम से उनको टाइप कर सकते हो। ठीक है, तो वो आप नॉर्मल टाइपिंग करना सीखो एक बार जीरो से टाइपिंग करो। जैसे कि मान लो आज आपको सिर्फ इतना टाइपिंग करना है तो इतना ही करो, आप ज्यादा मत करो, इसको प्रॉपर लिखना स्टार्ट कर दो। मैं चाह रहा हूं कि आपकी जो निगाहें है ना एक तरीके से ऐसी रहनी चाहिए बस। ठीक है, ये पोजीशन होनी चाहिए कि आपका पूरा फोकस यहाँ। अब कुछ लोग क्या करते हैं, टाइपिंग यहाँ कर रहे होते हैं, फिर सामने देखेंगे, फिर नीचे देखेंगे, गलत बात है। कुछ लोगों का ये भी सवाल है कि सर हम कीबोर्ड पे देख के टाइपिंग करते हैं, तो भाई फिर आप खां देखोगे, बताओ आपकी निगाह खां पे जाएगी, मतलब वहां जाएगी, यहाँ जाएगी, यहाँ जाएगी, कैसे टाइपिंग करोगे? ये तो एक कॉमन सवाल है कि अगर आपका फोकस इधर भी है, इधर भी है और इधर भी है, तीनों जगह फोकस रहेगा तो टाइपिंग आप प्रॉपर नहीं कर पाओगे। आपको क्या करना है, इधर को ही देखना है। अब कुछ लोग बोलेंगे मान लो कैप्स लॉक ऑन हो गया, तो भाई उसकी मैं यही तो बोल रहा हूँ कि आप 100 की एक्यूरेसी लेके चलोगे, परफेक्ट टाइपिंग अगर आप स्क्रीन पे कर रहे हो तो कैप्स लॉक ऑन आपसे नहीं होगा, वो गलतियां आपसे नहीं होने वाली फिर। ठीक है, और प्रॉपर आप टाइपिंग कर पाओगे जब आप ऐसे करोगे। तो मतलब मैं चाह रहा हूं कि 99% आपको ऐसे देखना है, 1% में हो सकता है आप इधर देख लो, इधर देख लो, वो चलेगा, लेकिन ये नहीं कि बार बार आप इधर देख रहे हो, इधर देख रहे हो, इधर देख रहे हो, फिर नहीं चलेगा। उम्मीद है आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ठीक है, अब दूसरी बात ये दोस्तों, अगर आपने अभी तक टाइपिंग स्टार्ट नहीं की तो अभी भी वक्त है, कर लीजिए, अभी नहीं तो कभी नहीं।
देखो कैसे, आपको क्या करना है, मेरे YouTube चैनल पे जाना है, दौसा कंप्यूटर वाला, वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी आराम से, और प्लेलिस्ट में जाकर के मैंने काफी सारी वीडियो अपलोड कर रखी है, ठीक है। और जैसे ही मुझे लगा ना कि एग्जाम आने वाली है, तुरंत मैं रेडी हो जाऊंगा और मैं आपको भी रेडी कर दूंगा फिर। लेकिन तब तक आपकी स्पीड अच्छी खासी बना तो लो, एक बार कीबोर्ड पे हाथ रखना, कैसे टाइपिंग करते हैं वो देख तो लो, वो तो आपकी जिम्मेदारी है ना, वो तो करो आप अभी से, नहीं बाद में फिर एक ही बहाना रह जाएगा, पेपर तो क्वालिफाई हो गया लेकिन टाइपिंग रह गई यार, क्या करे, पहले कर लेता तो बेस्ट रहता। ये होता है, और ये सुनोगे आप ज्यादातर बच्चों से, क्यों? क्योंकि मैं वापस बता रहा हूं, सिर्फ 30 से 40% बच्चे ही पास होते हैं टाइपिंग में। ये कोई सा भी आंकड़ा देख लो, इतना ही रहता है लगभग 30, 40, 45% का ही। क्यों? क्योंकि वो बाद में जागते हैं, उनको पेपर दिख रहा है पहले तो, बस पेपर, टाइपिंग नहीं दिख रही। मैं क्या बोल रहा हूं, पेपर में आप 23 घंटे दो, वैसे दोगे नहीं, सोओगे भी आप, लेकिन मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, मान लो आपने पेपर में तैयारी, रिटर्न की तैयारी करने में 23 घंटे दो, 1 घंटा मांग रहा हूं मैं आपसे सिर्फ, तो 1 घंटा तो दे ही दो ना यार। और इतना भी बिजी हो आप तो कोई बात नहीं, बाद में कर लेना, वो फिर आपकी मर्जी है, ठीक है। फिर कमेंट बॉक्स में ये मत बोलना रिजल्ट आ गया, 45 दिन बच रहे हैं, सर बताओ 45 दिन में बीएसएफ एससीएम की टाइपिंग कैसे करें। अभी जो आप सर्च कर रहे हो ना कि एग्जाम डेट कब है, राइट, बीएसएफ एससीएम एग्जाम डेट 2025, ये सर्चिंग आ रही है ना, फिर बाद में पता है क्या सर्च करोगे आप, बीएसएफ एससीएम की 45 दिन में टाइपिंग कैसे करें, समझ रहे हो मेरी बात को, फिर आप ये सर्च करोगे और बहुत कठिन हो जाएगा, फिर आपको 5-5, 6-6 घंटे लगातार टाइपिंग करनी पड़ेगी, बहुत जोर आएगा, हाथ रह जाएंगे, उंगली रुक जाएंगी आपकी। तो अभी से स्टार्ट हो जाओ, ठीक है। अब आज मैं बात करता हूं आज का टारगेट क्या रहेगा, और इस टारगेट को मैं पीडीएफ के रूप में बदलूंगा। पहले तो मैं आपको दूंगा टारगेट, नॉर्मल कोई भी सॉफ्टवेयर में करो आप, कितनी स्पीड आ रही है मैं दूंगा टारगेट, वो टारगेट स्पीड लेके आनी है। उसके बाद में इस टारगेट की मैं पीडीएफ बना के दूंगा, और उस पीडीएफ को आप एमएस वर्ड में टाइप करना, ठीक है, उसी पीडीएफ को। क्लियर? अब देखो कैसे, देखो मैंने सब कुछ फ्री कर रखा है, इसलिए कोई भी आपको पैसा देने की जरूरत नहीं है, एक पैसा भी खर्च नहीं करने वाला, ठीक है। अब आपको यहाँ पे इंग्लिश की जो टाइपिंग है ना उस पर जाना है और यहाँ से लॉगिन कर लेना है, ठीक है। गई बार मैंने दिया था आपको कल परसों, तो दोस्तों मैंने यहाँ पे 30वें नंबर की कराई थी, विजिट ऑफ यशोमती नेशनल पार्क। इसमें मैंने बताया था आपको 35 की स्पीड लेके आनी है और 100 की या 10 से कम एरर करनी है आपको, ये मैंने टारगेट दिया था। तो कुछ लोगों ने सेंड भी किया है। अब बात करते हैं आज 31वें की, जिसका नाम है हबल स्पेस टेलीस्कोप। क्या है दोस्तों? हबल स्पेस टेलीस्कोप, ठीक है। और यहाँ पे आपको वही टाइमिंग सेट करना है दोस्तों, 10 मिनट का, ये 10 मिनट का टाइम सेट कर दिया मैंने, और यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ इसको मैं। तो यहाँ पे थोड़े से वर्ड हल्के से बड़े बड़े हैं, है ना, तो इनको आप टाइप करना है दोस्तों, ठीक है। और आप आराम से कर दोगे, कोई दिक्कत नहीं है, बस इसमें थोड़ा सा कैपिटल वर्ड्स भी हैं। हाँ, एक कमेंट और आया था जो बोल रहे थे कैपिटल वर्ड भी आएंगे क्या, भाई कैपिटल तो आएंगे, क्या दिक्कत है उसमें, कोई मना थोड़ी ना है, सारे स्मॉल थोड़ी आएंगे, कुछ कुछ कैपिटल भी आएंगे, खैर इतने सारे कैपिटल नहीं आएंगे, लेकिन कुछ कुछ वर्ड कैपिटल भी आएंगे। तो कैपिटल लिखना है शिफ्ट के साथ में, शिफ्ट ध्यान रखना, मैंने टाइपिंग सीरीज में बता रखा है, दोनों यूज करना है, इसको भी यूज करना है, इसको भी यूज करना है, दोनों शिफ्ट यूज करना है आपको। कई लोग क्या करते हैं सिर्फ एक हाथ से करते हैं, और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कैप्स लॉक यूज करके टाइपिंग करते हैं। कैप्स लॉक यूज मत करना भाई, शिफ्ट का यूज करो। कैसे करना है मैंने बता रखा है टाइपिंग सीरीज में, सब कुछ बता रखा है, एक एक डिटेल आपको, ठीक है। अब इसमें आपको लेके आनी है दोस्तों, देखो थोड़े से मेरे को टफ लग रहा है ये, तो मैं आपको दे रहा हूं 33 का टारगेट, 33 की स्पीड लेके आनी है और 10 से कम एरर करनी है। इसमें स्क्रीन पर आपको 33 की स्पीड लेके आनी है, मतलब 33 से प्लस स्पीड लेके आनी है, और यहाँ पे 10 से कम एरर करनी है, ठीक है। और एक बात, जो यहाँ तक वीडियो पर पहुंच चुके हैं उनसे एक बात कहना चाहूंगा, कौन कौन लोग चाहते हैं कि इसका पीडीएफ बनाऊं मैं, देखो मैं ये चाह रहा हूं कि इसका पीडीएफ बना दूं मैं, इसका पीडीएफ आप एमएस वर्ड में टाइप करो। तो कौन कौन चाहता है इसका पीडीएफ? अगर पीडीएफ आप चाहते हो कि एमएस वर्ड में हम टाइपिंग करना चाहते हैं, तो पीडीएफ प्रोवाइड करा दो, तो मैं टेलीग्राम पे डालूंगा, दौसा कंप्यूटर वाला, ठीक है। लेकिन पहला टारगेट क्या रहेगा आपका, इसमें मुझे 33 की स्पीड लेके आनी है आपको, और 10 से कम एरर मुझे दिखानी है ला करके। कौन कौन ला के दिखा सकता है, किस किस को चैलेंज एक्सेप्ट है, बताइए मुझे। और कुछ लोगों का सवाल है ये कि टाइपिंग कैसी होगी, टाइपिंग पेज पे होगी। ये सिर्फ मैं आपको इसलिए दे रहा हूं टारगेट कि आपको ये पता चल सके हमारी कितनी स्पीड आ रही है, कितनी एक्यूरेसी आ रही है, ठीक है। और इसी का मैं पीडीएफ निकालूंगा, पीडीएफ डाल दूंगा टेलीग्राम पे, अलग से डालूंगा पीडीएफ। उस पीडीएफ को आपको निकलवाना है, निकलवा करके आपको क्या करना है, इसे सामने रखना है फिर, और सामने रख करके एमएस वर्ड में उसको टाइप करना है, ठीक है। अब आपको अंदाजा लग जाएगा भी इसमें इतनी स्पीड आ रही है, क्योंकि मैं टेक्स्ट डालूंगा, टेक्स्ट को कॉपी करके आप कर सकते हो। अगर आपके सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट नहीं है तो कोई भी सॉफ्टवेयर में जाना, कॉपी करना टेक्स्ट को और डाल देना, वहां पे आपको टाइप करना है। अगर वो टाइप करने के बाद जितनी स्पीड आती है, मतलब 33 की स्पीड आ जाती है, 10 से कम एरर आ जाती है, तो फिर मैं आपको एक पीडीएफ और डालूंगा इसी का, पीडीएफ को आपको निकलवाना है और फिर ऐसे सामने रख करके फिर एमएस वर्ड में उसको टाइप करना है।
ठीक है, तसल्ली से टाइप करना है, कोई झिझक नहीं होनी चाहिए, कोई डर नहीं होना चाहिए कि कैसे टाइपिंग करूंगी मैं, तो ये इस सामने रखो और आराम से वही पोजीशन रखो, बस पूरा ध्यान आपका यह रहना चाहिए। एक एक लेटर को पढ़ के करो। अभी भी कुछ लोगों का ये सवाल है कि सर पूरा शब्द पढ़े या एक एक लेटर पढ़े, तो एक ही लेटर पढ़ो। मुझे पता है इनको पढ़ दोगे आप, लेकिन इनको नहीं, IN पढ़ना है, यहाँ पे TH पढ़ना है, मिडिल्स पढ़ना है, ऐसे धीरे धीरे पढ़ना है आपको एक अक्षर, ठीक है। तो ये मैं डाल दूंगा दोस्तों, इसका PDF भी, और ये जो टेक्स्ट मैटर है वो भी मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पे, दौसा कंप्यूटर वाला, ठीक है। और हाँ, मेरा एक व्हाट्सएप चैनल भी जिसका लिंक मिल जाएगा, वो भी आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि सारे अपडेट आपको वहां मिल जाएंगे आराम से। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये इन्फॉर्मेशन और ये टारगेट? इन्फॉर्मेशन चाहे अच्छी लगे नहीं लगे, लेकिन टारगेट पूरा करके आप जरूर भेजना, क्योंकि टारगेट आपके बहुत काम आने वाला है, ठीक है। और कौन कौन लोग ऐसे हैं जिनको डेली टारगेट चाहिए? मैं डेली देने के लिए तैयार हूं, लेकिन आप टाइपिंग करने के लिए तैयार हो या नहीं हो, कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। मुझे पता है ज्यादातर लोग सिर्फ आराम की नींद सो रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि कई तो ये सोच रहे हैं, पता है क्या, एग्जाम होगी या नहीं होगी। अब ये तो आप कमेंट बॉक्स में बताओ, वैसे एग्जाम होगी, ठीक है। तैयारी आप जारी रखो, स्कोर कार्ड बढ़ाते जाओ अपना, जितना भी बढ़ा सकते हो, बस टाइपिंग करते रहो। अब आप बोलोगे मैं तो बोर हो गया टाइपिंग सुनते सुनते, भाई बोर नहीं होना, टाइपिंग करनी है, क्योंकि एग्जाम जैसे ही लगती है आप सर्च यही करोगे BSF SCM की टाइपिंग कैसे करें, और फिर आपकी मुलाकात होगी मेरे से, और फिर मैं यही बात बोलूंगा जो अब बोल रहा हूँ, ठीक है। तो उम्मीद है आप सब कुछ समझ गए होंगे, और सब कुछ समझ गए हो तो वीडियो के नीचे एक शेयर का बटन आ रहा है, शेयर का बटन पे क्लिक करके शेयर कर दो, क्योंकि मुझे ये एहसास हो रहा है कि मेरी वीडियो लोगों तक पहुंच नहीं रही, और उसका सबसे बड़ा रीजन आप हो, क्योंकि आप शेयर ही नहीं करते, बस आप खुद देख करके बस संतुष्ट हो जाते हो, बात खत्म, किसी को शेयर ही नहीं करना, भाई शेयर कर दो, ठीक है। क्योंकि BSF SCM वालों से पहली बार बोल रहा हूँ शेयर करने के लिए, प्रत्येक BSF SCM वाले बच्चे के पास मेरी वीडियो पहुंच जानी चाहिए, और ये जिम्मेदारी आपकी है। इतना तो आप कर ही सकते हो, क्योंकि इसमें आपका 1 घंटे का समय नहीं, लगभग 2 या 3 मिनट का समय खराब होगा, कर दो इतना तो। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।